नमस्कार, शुभम नोटिफिकेशन हब में आप सभी का स्वागत है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे पंचायती राज विभाग से रिलेटेड मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो पंचायत सचिव की भर्ती हुई थी, उसका टाइपिंग टेस्ट चला हुआ था, पिछले महीने हुआ था आपका। तो यहाँ पे देखिए, उसमें मैक्सिमम जो अधिकांश जो अभ्यर्थी हैं वो फेल हो चुके हैं। तो अब ऐसे में यहाँ पे जो पंचायती राज विभाग ने जो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड को जो एक नई लिस्ट बना के भेजी है, जिसमें 1100 जो अभ्यर्थियों के नाम जो यहाँ पे भेजे गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, पंचायती राज विभाग को जो एक नई लिस्ट गई है और उनमें कितने अभ्यर्थी जो भेजे गए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए, नाम उनके 1100 अभ्यर्थियों के जो नाम भेजे गए हैं। सिंपल सी बात है, ध्यान दीजिएगा कि 23, 24 और 25 अगस्त को जो है दोबारा से टाइपिंग टेस्ट होगा और वो नए अभ्यर्थियों को होगा जिनके जो है नाम भेजे गए हैं यहाँ पे। ठीक है, देख सकते हैं आप, मंडी, शिमला और कांगड़ा के अंतर्गत जो आपके ये भर्तियाँ जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो सिंपल सी बात है, हिमाचल में पंचायत सचिवों के पद को भरने के लिए 1100 और अभ्यर्थियों के नाम जो है हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड के पास जो भेजे गए हैं। क्योंकि आपके देखो, अभ्यर्थी जो है टाइपिंग टेस्ट पास नहीं कर पाए और काफ़ी कम संख्या उनकी जो टाइपिंग टेस्ट पास करने वालों की रही। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो प्रदेश का जो पंचायती राज विभाग है, उन्होंने जो दूसरी सूची जो है हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड को जो भेजी है 1100 अभ्यर्थियों की। तो उनका जो अब टाइपिंग टेस्ट होगा आपका जो 23 अगस्त, 24 अगस्त और 25 अगस्त को। कब होगा? 23 अगस्त, 24 अगस्त और 25 अगस्त को। ध्यान दे सकते हैं आप। ठीक है, तो ये आप जो पंचायती राज विभाग की एक बार जो है साइट दोबारा से देख लीजिएगा। वहाँ पे मेरिट लिस्ट जो डली हो सकती है, या फिर जो आप ये देख सकते हैं, आप जो आपका हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड है उसकी साइट देख सकते हैं। वहाँ पे भी आपको जो लिस्ट डली हो सकती है। तो आप एक बार जो क्रॉस चेक कर लीजिएगा, जिसके 60+ मार्क्स हैं वो देख सकते हैं आप। ठीक है, तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही है। टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। वहाँ पे हर एक संभव मदद आपको मिल जाती है। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही है। कल फिर मिलता हूँ नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।